अच्छा, तो मैं आपको अब अपने करतब दिखाने लगी हूँ। क्रिकेट मैच की जो बातें कर रही थी मैं अभी थोड़ी देर के लिए बाद बात करूँ क्योंकि अभी मैं इसके दरमियान में आपको एक बड़े मज़े तो मैं आपको करतब दिखाऊँगी, लेकिन एक बात पहले करूँगी कि मुझे सब्सक्राइब कर दीजिए। ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है सब्सक्राइब। अच्छा, मैं अभी दिखाती हूँ सबको, खामोशी से सुनना, देखना। अच्छा जी, तुसा की बड़ा मजा आया सी ना तखी पे मिकी यहाँ पे की बहु बड़ा मजा आया। अच्छा जी, तुसा की बड़ा मजा आया सी ना तखी पे मिकी यहाँ पे की बहु बड़ा मजा आया। अच्छा, मैं तुसा की थोड़ा जा दसी थी ना के क्रिकेट ने बारे जड़ा आजकल एशिया कप चलना पिया ते मैं आनी उसने बारे तुसें दसा। हाँ, सुनाओ जी क्या हाल है? हाँ जी, सुनाइए क्या हाल है? ठीक है, मैं ठीक हो रही हूँ, अभी बोल रही हूँ कि आजकल मैं वीडियो ढूँढने लगी हूँ, वो क्रिकेट पर है। मेरी कज़न जो थी ना वो कह रही थी कि क्रिकेट जो मैच भी एशिया कप चल रहा है तो मैच हो रहे हैं, मैं भी मैच बहुत मज़े की देखती थी। अब मैं नहीं देखती, हालात ख़राब हो गए हैं। पहले मैं बाहरी मुल्क रहा करती थी, उधर बच्चे मुझसे बहुत प्यार करते थे। हम पलंग पर बैठ कर बैठे मैच देखा करते थे तो बहुत अच्छा इधर से भी हुआ करता तो बहुत छक्के मारा करता था। अब जो है ना उस तरह के मैच भी नहीं रहे, उस तरह के हालात भी नहीं रहे। तो मैं उधर दूसरे मुल्क में रहती थी तो उधर सबके साथ मैच देखा करती। इधर पाकिस्तान में रहती हूँ, पाकिस्तान में मुझे कोई पास बैठने भी नहीं देता, लत्तर मारते हैं मुझे, कहते हैं भाग उधर से भाग, उधर से भाग। मैं क्या करूँ? अभी मैं आपको दिखा रही हूँ कि काली हो गई हूँ, कमज़ोर हो गई हूँ। उधर मैं बैठती थी तो बच्चे बच्चे सारे मुझे चूहे पकड़ कर देते थे, तू खा तू खा तू खा। तो इधर मुझे खड्डू में बढ़ना पड़ता है, चूहे मिलते ही नहीं है, मिल भी जाएं तो फिर वो पकड़ने में नहीं होते। तो अच्छा, अब मुझे इजाज़त देंगे आप तो मैं अभी आपको खुदा हाफिज़ बोलने लगी हूँ, मैं अभी जाने वाली। तो आपको एक बात बताते चलूँ जाते-जाते कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना क्योंकि मैं बहुत खुश होती हूँ आपके सब्सक्राइबर पर। तो बहुत मज़ा आता है मुझे। तो एक वीडियो रोज़ मैं आपको भेजूँगी, ठीक है? मेरे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन जो होता है ना उसको ज़रूर दबाना प्लीज़। बाय बाय, टाटा।